Alibus, and I am co-founder of a new media company called MangoBuzz. And MangoBuzz essentially creates content for the young Pakistani millennial. It came out from the problem of us finding that Pakistan does not has a lack of original content, and advertising itself that we had was flawed. So we tackled these two things by building this platform. Not only building original content with audiences, but also finding ways of how we can have brands communicate with audiences in a more relevant and relatable manner. So right now we're essentially the biggest new media company in Pakistan, but not that many as it stands. And the goal is to take content of Pakistan beyond Pakistan and show an alternative Pakistan, not only Pakistanis in Pakistan, but outside. Can you share a bit about your background, right, before you started MangoBuzz? So before I started MangoBuzz, I did my undergrad in entrepreneurship marketing from Babson College. It's a school known for entrepreneurship. It's close to Boston in the United States. While I was in college, I had my own startup. It was a dating application. It was me and the co-founder in Mountain View, close to San Francisco. And we got a chance of we won a $40,000 grant at a competition. We got featured in Shark Tank, so got to pitch to Mark Freeman, Damon John. I got to do TechCrunch, got into the news. So it was going really well. But 5-6 months into it, there was no traffic. No one was coming, and we weren't able to raise more money, and it crashed. And that was by the end of senior year that all that happened. But we learned a lot. Decided to go to San Francisco from there, spent around 3 years there. So changed the space completely from the consumer market. I went to the enterprise market. So I was leading operations for another startup there, which was dealing in event marketing automation, which is kind of like marketing automation for events. So from the beginning to the end cycle of how to make your events in the most engaging manner. So those are events, conferences, company meetings for all these big companies like Google, Salesforce, NetSuite, Harley Davidson, Nike. But that's not what I wanted to do. I always knew I wanted to do something in the consumer market. So 3 years into it, I decided to move back without a plan. A lot of people thought I was crazy. My co-founder this time was in San Francisco as well. He's my high school, he's my best friend since high school. He was my roommate there as well. And he didn't like his job as well, but he was like, I'm going to stay here in Pakistan, which we didn't. Pakistan, like, I didn't. So, many of them, they said, they didn't know what the work is, they tried to get. But, a couple of people said, if you go up, H1, everybody needs to come to the green carpet, needs to come to the green carpet, they need to come to the green carpet. They said, if you don't do it, then you don't do it. So, then I moved, and he's like, good job, but you didn't tell me, hey, that's it. अगर कुछ हुआ तो मैं आ जाऊँगा। तो मैं गया वहाँ पे and when I came to Pakistan at that time I did not have MangoBuzz as an idea. I had multiple ideas, but then this one day I was just had this definitely यार कुछ करना चाहिए content के बारे में कुछ कहीं नहीं यहाँ पे जो हो रहा है किसी को समझ नहीं आ रही है क्या कह रहा हूँ because for a lot of people it's like क्या तुम TV चैनल देखते हो कुछ करना चाहते हो या क्या करना चाहते as a company भी आगे नहीं आई. There were like pages and there were individual celebrities, but there wasn't anything organized. So I pitched this to multiple people that I understand. I talked to my current co-founder, and that time he was sitting in the Twitter office, passing on coffee bean and yard. He said, I have an idea, I have a podcast. I said, podcast, you have a popular company, we actually make a new media company, let's say, we see it, why don't we follow it? He said, I have an idea. So then we decided that we built up a small website, WordPress, quickly. हमने ही खुद ही डिजाइन करके बिल्ड कर दी एंड बिल्ड लॉट ऑफ रिसर्च लॉट ऑफ स्टडीइंग क्या व्हाट मेक्स कंटेंट स्प्रेड हाउ कैन वी मेक इट मोर रेलेवेंट रेड लॉट ऑफ डेटा एंड देन फ्यू फॉर पीसेस वेंट एक्सट्रीमली वायरल एंड लाइक एक जन मस्त एंड ही मूव्ड बैक टू पाकिस्तान एंड we interviewed a lot of people that believed in the dream. The dream was to have an alternative voice in Pakistan. So,
got around 5 people on board, very determined, very excited, and then eventually got into Plan X as well. But the main thing had to come, we had to make it a sustainable business model. And the first contract that we got, we bombed really badly. I'm not even mentioning the brand. The second one was even worse. The third one, I don't know how, but we got a very big brand on board and we did a great job. And at that time, we were understanding the content, banana kaise hai content, exciting kaise hai content, relevant kaise hai content, seekhte ja rahe the. Phir wo tha agar aaj ka din hai, investment bhi raise kar liye, chote mote team bhi expand ho gaya hai, aur kya acha profit bhi ban gaya hai, content ki samajh bhi bahut clear ho gayi hai, and now we work with two top big brands in Pakistan. A lot of smaller brands get really annoyed with us because we don't have enough bandwidth to work with them. But we are building some brands to help smaller brands as well with their own ETF pricing models. But yeah, I think that's pretty much top se leke aap tak ke jaldi. Aur mera co-founder hai, he's been a great resource. I think every bande ne agar koi company khol liya, startup khol liya, to co-founder aapko acha mil jaye, I think we have the same vision, same thinking. It's a blessing in disguise. Really helps. It's a very lonely job though. If you have someone who believes in you, who believes in the vision and belief and trust each other, that really helps. And you is my closest friend, and fortunately we've always wanted to start something here to work with other people. So you've actually studied entrepreneurship. Yes. How different is it from the way you can actually talk to new teams? So while I was studying, so the good thing of my college is while I was studying, there were a lot of entrepreneurs in that college. It's not the curriculum that was anything fascinating. I mean, everyone teaches the same curriculum. It's kind of the energy you're in. And in that school, no matter where you went, someone was thinking of starting a business, or they already had a business. Some people were already millionaires with their own startups. And that energy really helped you. So when I started my own company, it wasn't my business idea, it was an alumni. I just joined the company. And so it was really good. I think entrepreneurship is a very practical thing to learn. Stories of the client, you can understand. So, the first startup failed, you can see all the companies that you can see. And again, I think, and there's a lot of people say entrepreneurship is a definition. Small definition of entrepreneurship. There's multiple ways of doing entrepreneurship. It's just finding your way of solving any problem that you find. And you've actually you've kind of started in the US and you have noticed how big successful one in Pakistan. What are the key differences that you found, the main differences in working a startup in the US and Pakistan? Where are these at? The main difference for me is, again, multiple things. One is cultural difference, ecosystem ka difference, mentor circle ka bada difference, aapka investments itna hoti hai wahan pe, understanding ka bada difference, government policy ka bada difference. Abhi Pakistan apne bahut early stages mein, very basic stages, but we've got models that we can follow. I don't think there's much that I can expect from the government. It has to come from within. A lot of times the mentors are very far away. Mentors are missing with them. Jinne actually from ground up startups. You can't be following people who haven't done it. They have to walk the walk and talk the talk. So, wo milna mushkil hai, but again, aap ek global community mein rehte hain. Aajkal hamari khud jo advisor hai hamari company ke, Toronto, and he has been very kind to us in terms of advice that he gives to us. And as any entrepreneur, I think finding the right mentors in your industry, people who understand what you're doing, who understand at least where you want to go, and who can guide you, is very important. All the other things, you have to find how to make the most out of the constraints that you have to start with. You never have any. But comparing the differences is very different. But यहाँ के अपने advantages हैं, but other advantages यहाँ ये हैं कि
या कम्युनिटी आपकी उधर स्ट्रॉन्ग वहाँ पे तो ये अगर आप फेल हो गए तो फेल हो गए बस ठीक है कोई बैकअप प्लान नहीं होता यहाँ कम से कम घर वाले होते हैं कि थोड़ी कुछ गालियाँ देते हैं शुरू में अगर आप फेल भी हो जाओ तो एक होता है आपका कंटिन्यूसली प्लान होता है एक फॉल बैक होती है वो एक अच्छी चीज़ है बट इफ यू से पाकिस्तान इज प्लेस फॉर एंटरप्रेन्योर इट्स नॉट वी हैव टू मेक इट मींस के पीपल दैट आर डूइंग इट राइट नाउ हैव टू वर्क 10x harder than started out. And I think the people who started out early, like where we are as an industry in business right now, they do have an advantage because, like you said, a lot hasn't really been going on in Pakistan as compared to other countries. So the people who are doing something would have an edge over the rest. Definitely, and I think Pakistan may have more opportunity because problems more than that. So, आप प्रॉब्लम सॉल्व कर लें किसी को वैल्यू दे दें तो अपॉर्चुनिटी है आई मीन इवन इफ आई लुक एट द स्पेस दैट वी आर इन देयर कैन बी एट लीस्ट 8 मोर कंपनीज डूइंग द सेम थिंग वी आर देयर इज इनफ पोटेंशियल इन द मार्केट एंड बिकॉज आपकी ऑडियंस सिर्फ यहाँ ही रहती है यहाँ से बाहर ही रहती है तो डिमांड इज ओरिजिनल कॉन्टेंट अवेलेबल इन एनी इंडस्ट्री आप देख रहे हैं उसके अंदर यहाँ पर बहुत पोटेंशियल बट हार्डशिप रिस्क भी ज़्यादा यहाँ पर What was the toughest part during the time that you were building Mango Bars? Which part was? I don't know if you actually thought about it ever. Yeah, many times. I think that's where the co-founder helps. कभी वो give up करने का सोचता था, कभी मैं give up करने का सोचता था कि छोड़ो यार वापस जाते हैं, छोड़ो यार call करते हैं. But उसमें ये होता है कि you kind of have to understand why you're doing what you're doing and our why was very important because for us it was more than just a business it was something that we truly believed in and we had to get content banana and just seek an audience hum aaj bhi nahi karte hain apne content ko seekhte hain ki acha audience diye gaye hain ya audience from yahan kuch nahi hai so that thought comes with for any entrepreneur it's just persevering and making sure you can kind of survive and some people don't, some people do. I remember there was this entrepreneur that I met in San Francisco. So then it found startups, he did find some people. So he did chhod diye, so he bache chhod diye. So he said, moving in that world. So then abhi tak kar raha tha. Although he didn't succeed, but I had a lot of respect for him to believe that the game was just there. So that was a good example. What's the one thing you think people associate with entrepreneurship is not good? Yeah, entrepreneurship is kind of like the show business. It's the industry I am in. It's interesting, I'm an entrepreneurship and show business. Because show business mein hota hai ki aap dekhte ho, kehte ho ki yaar stars hain aur ye cameras lage hue hain, bada maza aa raha hai aur ye fame hai aur kya kya. There's a lot of hard work that goes behind getting to that. That a lot of people don't see. And the same thing, an entrepreneur these days is like a celebrity. More so outside of Pakistan, unfortunately in Pakistan ke andar wo celebrity aspect aur wo yaar maine recognize hona hai meri company ho aur mera apna ek style ho usko zyada dekhte hain. So that's an entrepreneur is the loneliest job you can ever have. It's the most thankless job in the beginning at least. कि आपको पता है कि आपने क्या करना है और आप किसी के लिए नहीं जा रहे आप एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे अपने लिए अपनी टीम के लिए सो सो या आई थिंक इट्स दैट एंड दैट शुडन्ट हैपन हमारे लोग उस पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हैं कि अच्छे दिखे इंस्टेड ऑफ अच्छे बने तो ये प्रॉब्लम और हाउ डिफिकल्ट वाज इट टू गेट द राइट पीपल इन्वॉल्वड और टीम बिल्डिंग इज लाइक वन ऑफ द मेन चैलेंज या दैट वाज But that's challenging today as well. We're very people driven company. Eventually jab AI aayega to dekhenge kya kar sakte hain. But abhi tak to we are very reliant on people and we need the best of the best. Brains that can actually think better than me and my co-founder. And uske liye hum ek bahut stringent interview process rakhte hain. हर मैंगो बॉस के हर बंदे का एक जॉब होती है कि उसने इंटरव्यू करना है हर हफ्ते आप हायर करें ना करें आप इंटरव्यूज करते रहें
you have to find that person who can take the company to the next level. And since day one, I remember when we didn't even have money to pay to our team members, we काफी दफा लोग कहते थे कि हमें आप पैसे नहीं दे रहे हम क्यों आएंगे, हम उनसे बात ही नहीं करते क्योंकि वो हमारे विजन में नहीं क्लिक कर रहे. हमारा विजन पैसे से बड़ा था, दैट इज हमारे लिए बड़ा था, बिकॉज वी लेफ्ट आवर जॉब्स एंड वी हैड दिस ड्रीम दैट वी हैड. इवन टुडे वी ऑब्वियसली वी गॉट कंपेटिटिव सैलरीज नाउ, वी ट्राई टू पे बेटर इन द मार्केट, बट हमारे लिए ये होता है कि पैसा आफ्टर ही कॉन्वर्सेशन होते रहते हैं, उससे पहले हम देखते हैं कि क्या आप हमारी ऑर्गेनाइजेशन को कहीं लेके जा सकते हो, क्या आपके गोल्स और हमारे ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स सेम है. काफ़ी दफ़ा लोग कहते हैं कि हमें पता नहीं हमने क्या करना है, मुझे मैनुअल बहुत कूल लगता है, वैसे लोग हम आए नहीं बिकॉज वी वॉन्ट पीपल टू बी टू अंडरस्टैंड हम यहाँ से यहाँ जाना चाहते हैं. अगर अभी शोर्टी भी नहीं है तो एटलीस्ट फॉर द टाइम बीइंग दैट्स द फोकस ऑफ द पर्सन एंड दैट्स द पर्सन वी आर लुकिंग फॉर एंड द पर्सन हु'स गॉट अ लॉट ऑफ एम्पैथी एज़ वेल. Because we have a lot of diversity in Mango Bazaar, and we're trying to get even more different perspectives ki hamara kaam hai. So Planet X kind of helped us being a part of that ecosystem and just learning kya Pakistan mein kya ho raha hai. And it was good office space wahan pe Planet X ki last year we come. बुरा नहीं लगता था, हम कैफे में इंटरव्यूज नहीं कर रहे हैं, हम किसी ऑफिस में इंटरव्यू कर रहे हैं. एंड उन्हें ऑब्वियसली देयर वर देयर फ्लॉज विद एनी न्यू इंटरव्यूअर, बट इन टर्म्स ऑफ व्हाट वी नीडेड इट हेल्प्ड अस टू द पॉइंट के अच्छी ऑफिस स्पेस एंड दे हैड अ नेटवर्क ऑफ नॉट मेंटर्स बट पीपल इन द इंडस्ट्री दैट वी वी वांटेड सेल्स इन. सो दे इंट्रोड्यूस कराया हमें कुछ लोगों से, द रेस्ट वाज अप टू अस, बट इट वाज kind of like a halka sa push mein hai everything. So let's talk about, you know, you guys raised a decent amount of money, so how, explain that process to us, like how does it work? Like, a lot of people who are interested in raising funds to their startups, etc., and there's a lot of there's not much fair deal issue. Yeah. So the first thing of raising funding is to accept that you're gonna get a lot of no's and multiple no's, and you can start doubting your idea and stuff. हर बंदा कहेगा ये क्या तुम पास कर रहे हो, छोड़ दो मेरे नहीं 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 नहीं. और यहाँ हमारे पूरे इन्वेस्टर्स भी छोटे हैं, तो इट्स वेरी इजी टू गेट डिस्करेज, बट अगेन इट्स टू परसेवेरेंस आती है. वी विद आवर इन्वेस्टर वी बीन वेरी लकी, वी आर आल्सो वेरी पिकी इन द मनी वी वांट, वी डिडंट वांट समवन जो ज़्यादा तंग करे हमें और जो पीस मील में पैसे दे रहे समझ नहीं आते. So we spent around 9 months with our current investor before he invested in us. So he was monitoring our growth, he was monitoring the promises that we had committed. We had bi-monthly meetings and at that time hum all logon ko dekh rahe the, hum sirf ek investor ko focus kar rahe the ki this could be a good relationship. For some companies that I've seen, they go to multiple people, they hear no one, they just close shop. काफी दफा होता है कि इन्वेस्टर्स हैव गुड इनसाइट, काफी दफा होता है इन्वेस्टर्स कुछ चीजें देखना चाहते हैं आपके जॉब से प्रूव कर रहे हैं. अनलाइक अदर नॉर्थ मार्केट्स यू कांट इन पाकिस्तान यू कांट रेज फंड्स ऑन जस्ट हु यू आर, दैट मैटर्स अ लॉट, द टीम इज ऑब्वियसली वेरी एसेंशियल, पर आपको उसके साथ कुछ ट्रैक्शन अपने प्रोडक्ट की दिखाने की जरूरत है पाकिस्तान के अंदर मोस्ट. सो दैट इज अ स्ट्रगल, सो यू हैव टू फाइंड द बेस्ट वे टू मेक एमवीपी दैट कैन बी डेवलप्ड. So let's open the questions if anyone wants to ask something. Hey, can I ask more than one? Yeah. Short question, what is Mango Bazaar for you? What is the ultimate goal you are seeking? What's the ultimate goal you are seeking? आपने कहा ना कि यहाँ से वहाँ तक जाना चाहते हैं, कुछ लोग नहीं फॉलो करते, वो वहाँ क्या है? So हम एक गोल्डन सर्कल को फॉलो करते हैं Mango Bazaar के अंदर, कि हमारा जो वाई है ये हम बिलीव करते हैं कि आइडियाज एंड स्टोरीज कैन चेंज द वर्ल्ड. सॉरी, आइडियाज एंड स्टोरीज कैन चेंज द वर्ल्ड, कैन चेंज द वर्ल्ड, दैट्स आवर वाई. हम क्यों दिन रात उठ के एक चीज करते हैं, हमें लगता है कि हमारी जो कहानियां हैं वो एक्चुअली एक इंपैक्ट लेकर आ सकती हैं. हम क्या करते हैं, हम अभी कंटेंट बनाते हैं, हम आगे जाके और चीजें भी कर सकते हैं. वो
मतलब गोल यही है कि हमने ऐसे आइडियाज ऐसे स्टोरीज बनाने जो किसी ना किसी तरीके से यहाँ पे इम्पैक्ट करें फिर आज एंटरटेनमेंट इज ऑल्सो इम्पैक्ट कि आप अपनी आवाम को एंटरटेन कर रहे हो अभी मैंगो बार्स इज टुडे अ न्यू मीडिया कंपनी इन द फ्यूचर वी विल ऑल्सो डू लॉट ऑफ कॉन्टेंट बट इट्स वॉट वी डू दैट कॉन्टेंट अभी मैंगो बार्स इज जस्ट यू सी मैंगो बार्स डॉट कॉम वी आर मेंशनिंग इन अ प्लेटफॉर्म कॉल्ड मैंगो बार्स कैंपस वी स्टार्टिंग दिस वी लॉन्चिंग दिस ऐप नेक्स्ट वीक विच इज अ फूड ऐप अ फूड डिस्कवरी ऐप एंड फूड कॉन्टेंट हम एंटरटेनमेंट का कॉन्टेंट की पूरी सेपरेट ब्रांड बना रहे हैं हम एक्टिविज्म का एक सेपरेट ब्रांड बना रहे हैं हम लाइफ स्टाइल का सेपरेट ब्रांड बना रहे हैं जस्ट फाइंडिंग डिफरेंट पैशन पॉइंट्स फॉर ऑडियंसेस इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड ऑफ पाकिस्तान शो दैम के यार पाकिस्तान के अंदर और बहुत किस्म का कॉन्टेंट आ सकता है और बहुत किस्म के आइडिया स्प्रेड हो सकते हैं और बहुत किस्म की स्टोरी स्प्रेड हो सकती हैं अभी हम डिजिटल मीडिया में करते हैं कल को हम फीचर कम नहीं कर सकते दैट शुडंट स्टॉप अस The goal should be that our ideal stories are the ones that actually impact the thing. Like any platform, right? That's possible. And the extension, having you just said that you want to, you are planning to expand. I mean, in different directions. Having said this, doesn't it mean you are detracting or maybe you are shifting your target audience? It probably is. What's the answer? How will you deal with it? So for any startup, focus. ये चीज़ सब कहते हैं. Yes. But हमारा focus हमारे why पे आ गया. We get very inspired by companies like Amazon, which was A, selling books, now selling servers, and now selling ticket, and has its own Netflix-like model. Now they're going to drones, now they're going to grocery shops. That can all happen if the organization in itself is going towards the same mission. So, aapka jitna bhi structure hai, jise abhi, I don't think I'm itna distracted hone ki hum abhi content hi kar. The moment we go into, let's say, Mangova starts an e-commerce company, we can start an e-commerce company right now and we can start making revenue. But that's not our focus. Our focus right now is content, and our focus is that we want to create those ideal stories, they can actually make some impact. Eventually, once we feel that we have done something, then we e-commerce ke andar bhi aise cheez karenge, jo hamare why ke sath impact ho. Agar nahi hoga, then probably e-commerce ka bhi the tech products that we're creating are also linked with the why that we have. I mean, what ideal stories can only to be impacted in. This is my next week, RE app, it's a food discovery app, but it's very much linked with content. So, agar aapko, let's say, Lahore mein hai, aur aapne kuch acha khana khana hai, aur aapko nahi pata. So, you not only get a location of that restaurant, but you'll get much more. So, you will know that अच्छा बैम्बू यूनियन एक रेस्टोरेंट है पर उसकी पार्ट है बहुत अच्छी है उनका बाथरूम ऐसा है उनकी सर्विस ऐसी है एंड इट्स नॉट गोइंग टू बी बायस्ड रिव्यूज हम ओपन कस्टमर्स अभी नहीं करेंगे इट्स गोइंग टू बी वेरी स्पेसिफिक टू व्हाट दैट प्लेस इज एडिंग सम वैल्यू टू आवर ऑडियंस एंड टेक प्रोडक्ट्स के अंदर किस हम मीडिया स्लैश टेक में डाल सकते हैं दैट्स ऑब्वियसली गोइंग टू बी फ्यूचर Any couple of secrets for your I really mean it your good content because sometimes I even don't like it from my inner sense but it really is good I mean the presentation so what is this couple of secrets you build in if you want to share the secrets for us A it's the team is the secret but beyond that we also have a lot of data that we look at मेरा जो क्वेश्चन है ना वो आई मीन ऑन द कंक्रीट बेसिस में पूछना चाह रहा हूँ लोग कहते हैं कि हम बड़ी रिसर्च करते हैं टीम बनाते हैं आई नो ऑल द सर मैं खुद भी थोड़ा सा कॉन्टेंट में भाग मैं वो कुछ ड्रिल डाउन करके अगर कहेंगे कि हम ऐसे करते हैं या ऐसे करते हैं या ऐसे करते हैं The formula we have for content is it's a book that we follow bade gaur se follow karte hain book uska naam hai contagious so wo aap zarur padhein कंटेजस के अंदर अगर आप कुछ भी नहीं तो एक चीज़ है उसके अंदर जिसका मतलब जिसका है स्टेप्स फ्रेमवर्क सो स्टेप्स इज ऑल द थिंग इट्स काइंड ऑफ रीजनिंग ऑफ व्हाई आइडियाज स्प्रेड सो स्टेप्स को अगर ब्रेक डाउन करें तो उसका जो पहला एस होता है वो सोशल करेंसी होती है जिसका मतलब होता है कि आपके कॉन्टेंट के अंदर भी सोशल करेंसी होनी चाहिए कि अगर मैं कोई कॉन्टेंट शेयर करूँ तो मेरे दोस्तों को पता चले कि यार मैं कूल इंसान हूँ या मेरी पर्सनैलिटी की कोई चीज़ उन्हें समझ आए जैसे अगर इट कैन बी एज सिंपल एज कि यार नवाज शरीफ के ऊपर ये फनी सी मीम बनी है मैंने शेयर कर लिया मेरे दोस्तों ने कहा ये बंदा बहुत शुक्रिया है मजा करता है एंजॉय करता है या मैं कोई लाइफ हैक शेयर करता हूँ इट्स काइंड ऑफ सम सोशल करेंसी दैट आई एम शेयरिंग विद माय सर्कल द नेक्स्ट थिंग इज ट्रिगर्स
triggers is something which is relevant today. News plays a lot with triggers. कि अगर आज let's say लाहौर में बहुत बारिश हो रही है और मैं बारिश के ऊपर कंटेंट बनाऊंगा तो लोग कंज्यूम करें, या अगर कोई रीसेंट इवेंट हुआ है उसके ऊपर आप कोई कंटेंट बनाएंगे तो इट्स रेलेवेंट. फिर द नेक्स्ट थिंग इज इमोशन. इमोशन के अंदर इन टर्म्स ऑफ कंटेंट हाई अराउजल इमोशंस वर्क बेटर एंड पॉजिटिव इमोशंस आर लाइक कंटेंट. सो हाई अराउजल और पॉजिटिव के अंदर ये होता है कि आपके ऑल लाफ्टर और जॉय तीन इमोशंस बहुत सकते हैं. सो लाफ्टर मतलब कि अगर कोई बंदा पढ़े या बंदी पढ़े उन्हें हंसी आनी चाहिए. अगर हंसी नहीं आएगी और सिर्फ स्माइल होगी तो वो नहीं चलेगा. और हमारे एक्सपीरियंस में जब भी लोगों का हंसी आती है हमारे कॉन्टेंट में जो काफ़ी बार होता है वो नहीं चलता. फिर एक होता है अम्यूजमेंट एंड फिर होता है जॉय और फिर होता है ऑ. सो अम्यूजमेंट इज समथिंग विच रियली अम्यूजेस यू लाइक यार ये मैं रोज देखना चाहता हूँ. इट काइंड ऑफ फील्स गुड व्हेन आई वॉच इट. फिर जॉय का इमोशन आता है जो आप जैसे शान मसाला का ऐड होता है कि एक चाइनीज औरत ने बिरयानी दे दी है या अगर थाई ऐड देखें आपके दिल में खुशी होती है उस कॉन्टेंट को पढ़ के. फिर क्या कहते हैं जो नेगेटिव इमोशंस हैं जो कम चलते हैं. नेगेटिव इमोशंस के अंदर सैड इमोशन नहीं चलता. अगर आपका कोई कॉन्टेंट पढ़ के सैड हुए यार पाकिस्तान के हालात कितने बुरे हैं आप सबको पता है हालात बुरे हैं आपको फिर बताऊँ आप वो शेयर नहीं करेंगे. अगर मैं आपको बताऊँ कि यार पाकिस्तान के अंदर पेशावर के अंदर एक अटैक हुआ है जहाँ बच्चों के साथ ज्यादा हुई है या पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को वरिंदर सेवा कोई गलत चीज बोल रहा है तो पूरे कौम की कुल वक्ती जाग जाती है. एक नेगेटिव इमोशन है फिर एक गुस्से का इमोशन आ जाता है. सो सैडनेस नहीं चलती गुस्सा चलता है. सो आपको वो देखना होता है कि वो जो गुस्सा है वो आप किस तरह ट्रीट करते हो. सो इमोशन इज द अदर वन. फिर आपका आता है पब्लिक वैल्यू. पब्लिक वैल्यू इज मोर सेंटर्ड टुवर्ड्स योर ब्रांड. सो आज अगर मैंगोबाज है मैंगो से कॉन्टेंट बनाता है वर्सेस अ रैंडम ब्रांड मैंगोबाज विल हैव मोर पब्लिक वैल्यू टू हैव ऑडियंसेस कंज्यूम माय कॉन्टेंट because that's something you build over time. Public value is इसके अंदर आपकी branding भी आ जाती है आपकी voice भी आ जाती है आप किस तरह बातें करते हैं अपनी audience वो भी आ जाती है. आप जब अपना हम आर्टिकल्स लगाते हैं हम अपनी वीडियो डालते हैं उसमें हमारे लोगो आते हैं इसके अंदर लाइक जो मैंने शॉर्ट शर्ट पहनी हुई है इज ऑल पब्लिक वैल्यू. आपको अपना ब्रांड या अपनी जो इवन इफ ट्रेडिंग एनी कंट्री देयर हैज टू बी अ ब्रांड दैट्स बिल्डिंग सो इट्स बिल्डिंग द पब्लिक वैल्यू ऑफ योर ब्रांड. द नेक्स्ट थिंग इज द प्रैक्टिकल वैल्यू व्हेन यू क्रिएटिंग कंटेंट. सो प्रैक्टिकल वैल्यू इज something that actually gives you real level of, it's not just entertainment. अगर मैं आपको कहूँ कि यार लोड शेडिंग से बचने की एक किट है आप इस्तेमाल करें या आपके किचन को सबसे अच्छे तरीके से साफ करने की ये प्रैक्टिकल वैल्यू. या पंजाब गवर्नमेंट के अंदर आयशा ने रेस्टोरेंट बैन कर दिए इन रेस्टोरेंट में नहीं जाना आप या लाहौर की सबसे अच्छे फलूदे आपको यहाँ मिलते हैं तो आपको वो एक प्रैक्टिकल वैल्यू मिली है उसमें. द लास्ट थिंग इन स्टेप्स फ्रेमवर्क इज स्टोरी विच इज द मोस्ट एसेंशियल थिंग दैट अ लॉट ऑफ पीपल फॉरगेट इज हम इंसान स्टोरी टेलर्स हैं. हमें अगर कोई कहानी बता रही कोई चीज़ बताए बचपन से हमें कहानियाँ पसंद है आज भी हमें कहानियाँ पसंद है. तो काफ़ी दफ़ा होता है कि हम एक चीज़ बता तो देते हैं पर एक कहानी के तौर पर नहीं बताते उसे एक बिगिनिंग एक मिडल और एक एंड होना चाहिए. तो अगर आप कहानी बता सकते हैं अपने कॉन्टेंट के अंदर चाहे एक टेबल की कहानी क्यों ना हो. ये एक टेबल चिनोट में एक बंदा था जो बनाता था दिन रात अपनी फैमिली के साथ वो होता है वो जोर जोर काम करता है मेहनत करता है खून पसीना एक कर देता है उसकी फैमिली आज जिंदा है उसकी मेहनत की वजह से मैंने आपके टेबल बेच दिए उसकी स्टोरी की वजह से. अगर मैं सिर्फ कहूँ ये टेबल बहुत अच्छी है इसको आप बैठे हैं इस पर बड़ा मजा आएगा आपको उस पर चाय पियेंगे आप दैट्स वेरी प्रैक्टिकल बट इज नो स्टोरी मैटर. द प्रैक्टिकल इज इम्पॉर्टेंट बट स्टोरी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सो अगर आप इन सारी चीज़ों को इंटीग्रेट करें you come a step closer to having a content spread. And the data side is very important because a lot of people so outside of the steps framework what you've seen is aapko apni audiences ki samajh hona bahut zaroori hai. aapki audiences aapko hamesha batati hai ki hame kya acha lagta hai kya bura lagta hai aap unse seekhte ho aur aap dekhte ho kya mango bars ke andar kya hua hai. hum har kisi ka content banate to har kisi ka content mein hota hai kuch logo ko bahut acha lagta hai kuch logo ko bahut bura lagta hai kuch log khush hote hain kuch log offended hote hain. अब वो इसलिए कि एक जगह पे सब कुछ आ रहा है आप हर किसी को नहीं कैटर कर सकते. आपको अपना कंटेंट इवेंचुअली सेगमेंट करना जरूरी है. तो हम दैट्स द नेक्स्ट स्टेप दैट वी आर टेकिंग इन मच वी आर क्रिएटिंग सेपरेट ब्रांड्स एंड सेपरेट सेगमेंट्स सो दैट जिस शख्स को हमारा कंटेंट नहीं अच्छा लगता वो ना कंज्यूम करे. हम उन्हें कहेंगे आपके लिए कॉन्टेंट इधर बेहतर इधर जो आप अभी देख रहे हो. सो इट्स फाइंडिंग दोज ऑडियंसेस एंड मेकिंग रेलेवेंट कॉन्टेंट फॉर. So that's kind of, I mean, over
बिल्डिंग फॉर्मूला ये है, फिर उसके अंदर आपकी टीम मैटर करती है, आपकी कंपनी की ethos मैटर करती है, आपके वैल्यूज मैटर करते हैं, आपकी स्ट्रेटजी मैटर करती है, बहुत कुछ मैटर करता है। I have heard about the book, लेकिन आपने बड़े अच्छे तरीके से समझाया, I really appreciate, लेकिन book जो author लिखते हैं normally वो best के लिखते हैं, a little bit which I have observed is हम उसी तरह से पूरा पूरा copy करके अपने local culture में, when I enter you were saying कि local culture में चीज़ें different हैं, तो क्या ये जो step वाले steps हैं या something else वैसे ही follow हो जाते हैं इधर भी, या कोई हमें local के लिहाज से कुछ और करना पड़ता है apart from a data research? Yeah, it's essentially human psychology ये वो की बात कर रहा है, so it's not talking about cognitive biases. ठीक. So cognitive biases तो आते हैं आपके culture के मुताबिक. तो वो that's the next step of how you apply it to local audience. इसलिए आपको जो data जो आपको मिलता है अपने audiences का वो बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको as a content creator आपके अपने बड़े biases होते हैं, क्योंकि obviously आप जहाँ बड़े होते हो या जिन लोगों के आगे फिरते हो उनसे बातें करते हो आप उस तरह का कंटेंट बना सकते हो, मगर आपका especially for us since हम एक media company हैं, हमारा goal है कि हम हर किस्म का perspective आए करें, so वो बहुत जरूरी होता है कि आप उस तरह के लोग लेके आए हैं, अपने आप को challenge करें, काफी दफा होता है जब मैंने भी बता रहा था कि काफी दफा जब लोग हमें challenge करते हैं कि ये चीज आपको नहीं करनी चाहिए, we try to bring that kind of people and have them sit with us and say कि हम क्या चीजें कर सकते हैं ऐसे कि आपके जैसे audiences को भी ये हम relevant content बना सकें, कि deep down हम एक business है जो हमें चलाना है, we're not a charity, so we have, and our business runs on all of you who consume our content. So our goal is to get as many people to consume our content as possible. I have a question. Why Mango Boss? Where did this name come from? ये मैं रोज आंसर करता हूँ. So it was the main thing to the name was कि वो आप एक बार बोले तो लोगों को याद रहेगा, and जितना weird नाम होगा उतनी आराम से याद रहेगा. तो इसका एक्सप्लेनेशन हमने ये रखा हुआ है कि हम चाहते हैं कि मैंगो जो है जो पाकिस्तान के एक फल है उसमें बहुत प्राइड लेते हैं, तो हमारा कंटेंट एक पाकिस्तानी मैंगो की तरह जूसी हो, टेस्टफुल हो, और बाज है हमारा कि कंटेंट बाज लाए, मतलब कि हम कंटेंट अच्छा बनाएं मगर एक्सपेरिमेंट करते रहें, गलतियाँ करें. हमारी कंपनी में बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिसी कि अगर आप फेल नहीं करें तो आप कुछ गलत करें, अगर जैसे आपने कोई कंटेंट बनाया और बहुत लोग ऑफेंड हुए आपके कंटेंट से तो आप सीखोगे आपने क्या गलत किया, बिकॉज वी डोंट हैव एन आईटी इन व्हिच मैं किसी से बैठ जाऊं कि तुम्हें ऐसे करना, दैट्स नॉट, वी डोंट हैव दैट कंसेप्ट, वी कैन ट्रस्ट अ लॉट इन अदर पीपल, तो उस पे हमें मसले भी हुए हैं बहुत, बट वी टेक मर इन एंड वी हेल्प द टीम गेट टू दैट पॉइंट, बट मैंगो वाज इन सेल्फ इज जूसी कंटेंट टू ऑल ऑफ यू. What's backlash on the किस तरह content पे इस story पे रहा है? Yeah, worst content हमारा बहुत प्यार है. So this is not one of अभी भी किसी ने किसी पे गेट आया हमारा. Recent times में एक हमारे editor ने खुद नहीं लिखा था, but someone sent in a submission on this girl who's lesbian and she wanted to write a post on that. So मुझे उसका बैकलैश पता चला था जब पूरे सोशल मीडिया पे मैंगो बॉस की बातें हुई, मैंने कहा पता नहीं क्या हो रहा है, मैंने देखा कि ये है तो मैंने कहा हाँ ये तो समझ आती है कि लोग क्यों नाराज हो गए. सो वी हैड अ लॉट ऑफ डिस्कशन ऑन द आर्टिकल, लॉट ऑफ पीपल डिड नॉट एग्री विद व्हाट द आर्टिकल हैड एंड इंटरनली इन मैंगो एज़ वेल, सो काफी हैवी लड़ाई हुई मैंगो बॉस एंड द डिसीजन वाज कि कंपनी जो डिसाइड करेगी वही करेगी. सो उसके अंदर जो हमने लर्निंग की थी कि देखें ओपिनियन हर किसी का अपना होता है, आपने अपने ओपिनियन से किसी को ऑफेंड नहीं किया, पर आपने अपना ओपिनियन है तो आपने ऐसे करना है कि ओपिनियन दे रहे अगर है, इफ इट्स नॉट रेशियल, अगर किसी को आप किसी की जात पे नहीं कर रहे तो ठीक है, आप किसी को फैट से नहीं कर रहे तो ठीक है, मगर आप कह रहे हो कि यार मैं ऐसा हूँ और मैं कुछ नहीं कर सकता इस फाइन, फिर आपकी ऑडियंसेस की एम्पैथी बिल्ड करनी है आपने, तो एम्पैथी की मैं बात इसलिए करता हूँ कि ऑब्वियसली हम जिस माशरे में रहते हैं कुछ चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं हैं, पर हमारे माशरे के अंदर माइनॉरिटीज हैं जो शायद वो चीज़ें फिर भी करते हैं, अब हमारे माशरे में या तो उनको इग्नोर करें या उनकी बात करें, हम जब तक उनकी बात नहीं करेंगे तो वो चीज़ें रिजॉल्व या आगे नहीं आएंगी, वो फिर कहीं घूम जाएंगे हमारे माशरे के, तो एम्पैथी का फायदा जो एटलीस्ट हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारे एक
टेबल पे बैठ के चाय पी के उसके ऊपर डिस्कस कर सकते हैं. मे बी वी डोंट एग्री ऑन ईच अदर्स प्रेफरेंस बट दैट डज नॉट मीन कि हम अच्छे दोस्त नहीं हो सकते. हम लोगों के अपने भी काफ़ी दोस्त होते हैं जो हमसे डिफरेंस होते हैं पर हम अपनी ऑडियंसेस को भी वैसे इट्स हार्डर व्हेन जब लाखों लोग आपको देख रहे होते हैं आप हर बंदे से बात नहीं कर सकते अपना ओपिनियन नहीं बता सकते कि हम ऐसे सोचते हैं. पर हमारा ये नहीं कि हम ऑफेंड करें. हम चाहते हैं कि हम डिफरेंट परस्पेक्टिव दिखाएं. कभी कभी वो अच्छे नहीं लगते क्योंकि वो अच्छे नहीं हैं मगर उनको सुनना जरूरी है और उसके ऊपर एक एम्पैथी होना जरूरी है. मे बी आपको वो बंदा कभी अपने वॉक ऑफ लाइफ में मिलेगा तो आप बैठो उसके अगर बात करो मारने पे ना आ गया तू मेरे से ग्रीन नहीं करता तुझे मार दूँ. दैट एम्पैथी इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज वन थिंग दैट आई लर्नड लिविंग अब्रॉड इज वेल मेरे बहुत अच्छे मुसलमान दोस्त भी थे हिंदू दोस्त भी थे क्रिश्चन दोस्त भी थे हर किस्म के दोस्त थे कुछ बिल्कुल रिलीजियस नहीं पर वो इकट्ठे उनको रहना आता था और वो इकट्ठे एज अ सोसाइटी आप देखते हैं कि उनकी ग्रोथ कितनी तेज हो रही है बिकॉज वो अपने डिफरेंसेस पे नहीं फोकस करते थे अपनी सिमिलैरिटीज फोकस करते थे. और अगर लेट्स से अगर आपने किसी को अपने तरह से सोचने में मजबूर भी करना है आप कभी फोर्स से नहीं कर सकते आपको प्यार से करना है बैठ के समझाना है तो वो एक तरीका होता है. सो हमारे लिए उतना बैकलैश आता है वी एक्चुअली इंटरनलाइज इट हर्ट्स अस अगर कि हमारी ऑडियंस से नाराज हो रही बिकॉज अगर हमारी ऑडियंस से नाराज है तो हमारा बिजनेस एक इफेक्ट होता है. बट हम सेगमेंट ऑफ कॉन्टेंट इसलिए कर रहे हैं कि हम कोशिश करें कि वो ऑडियंसेज जो वैसा कॉन्टेंट नहीं देखना चाहते उस कॉन्टेंट को ना कर सकते हैं. हम पर्सनली आगे आगे लोगों को मैसेज करें कि आप ये क्यों कर रहे हैं. अच्छा जो आपने मैंने जो लेसन आपने लर्न किए थे पहले स्टार्टअप से उससे क्या लर्न किया और उसको इस स्टार्टअप को अच्छा चलाने में क्या मदद की उसको लाइक देखो उससे मेजर हो गई क्योंकि होता है ना उस टाइम तो बड़ा वो आइडियल माहौल था यूएसए में पैसे भी मिल गए सारा कुछ हो गया उसको कहते हैं ना कि प्रॉपर्टी घरपट पे उस फेलियर से बंदे ने की क्योंकि उसमें फेलियर से बंदा सीखता काम है बिल्कुल सही बात है. मेंबर्ड होते हैं ना कहते हैं क्या कुछ नहीं हुआ नेक्स्ट टाइम से तो क्या चीज ऐसी सीखी जो इसमें आपके काम है. मेनली तो मैंने पिचिंग बहुत की थी उस बिजनेस की. मैं लिटरली हर दिन कहीं ना कहीं अपना बिजनेस पिच कर रहा था रैंडम लोग फिर उधर उनको पिच कर रहा होगा 800 लोगों के क्राउड में पिच किया है 2 लोगों के क्राउड में पिच किया है न्यूज़ के अंदर पिच किया है मतलब पिच कर करके इतना मुझे डट गया था अपना पिच कि मैं सोते सोते ये पिच कर वो बड़ा ज़रूरी होता है कि आपने जो बताना है अपनी ऑडियंस को अपने यूजर्स को वो बड़ा ज़रूरी है बिकॉज आप स्पेशली मैं जो वो ऐप थी उसके अंदर था कि मुझे इंटरव्यूज करने थे लोगों से उनको दिखाना था उनसे पूछना था इज अ लॉट ऑफ टॉकिंग टू योर ऑडियंस और वो हेल्प इस तरह हुई है कि यहाँ पिचिंग में बड़ी हेल्प हुई थी मेरी आईडिया एक्सप्लेन करने में बड़ी हेल्प हुई थी बिजनेस प्लान बनाने में मार्केटिंग प्लान बनाने में बड़ी हेल्प हुई थी जब मैं ब्रांड्स के पास जाता था यहाँ पे तो उनको नहीं लगता था कि यार इस बंदे को कुछ नहीं पता है वेरी कॉन्फिडेंट पिच था उसे वेरी पिच वॉज लाइक इट वॉज वेरी कन्विंसिंग कन्विंसिंग पिच होना ही बड़ा मुश्किल होता है एज अ प्रेजेंटर यू टू वेरी गुड पर उसके अलावा इन्वेस्टर्स के आगे जाना वहाँ इन्वेस्टर्स डिफरेंट थे वो एक चैलेंज आया था हमें यहाँ पे कि यहाँ के इन्वेस्टर्स बड़े ट्रेडिशनल माइंडसेट्स हैं कि यार अगर मैं 1 रुपया लगाऊंगा तो तुम मुझे 10 रुपये कल दे सकते हो नहीं दे सकते so वो एक ट्रेडिशनल माइंडसेट में फैक्टर था वो फाइंडिंग द राइट इन्वेस्टर्स द नेट वी हैव राइट नाउ अंडरस्टैंड्स दैट इंडस्ट्री फिर उसके अलावा ये भी था कि आपको बार बार इनोवेट करना जरूरी होता है अपने बिजनेस को. हमारे मेरे जो पुराना स्टार्टअप था उसके अंदर हम जो बन गया था बस उसी पर कर रहे थे हम ऑडियंस की फीडबैक को इम्प्लीमेंट नहीं करते अपने प्रोडक्ट के तो वो एक चीज़ है जो हम मैंगलोबाज में बात करते हैं हम अपनी ऑडियंस को बहुत समझ के उसको इम्प्लीमेंट करते हैं बट ऑब्वियसली इट्स इतनी हमारी बड़ी टीम नहीं है कि हम एकदम कर रहे हैं 25 लोग हैं और वो लोग कर रहे थे सर the more people we have the faster we like to get to it but learning from your audience and implementing it is very important that's another thing that happened ये product development properly की थी आप लोगों ने ये कि stagnant हो गया था तो जो उपाय था अमेरिका में stagnant हो गया था क्योंकि वहाँ product development नहीं कर रहा हमारे so dating application थी हमारी अगर यहाँ Tinder किसी ने use किया तो Tinder से पहले हम launch हुए थे पर हमारे बार Tinder आया था क्योंकि हमसे बड़ा
बिकॉज उनकी टेक टीम बहुत अच्छी एंड इट वाज आई एम प्योरली बिजनेस की बात कर रहा हूँ द ऐप इन इटसेल्फ साउंड्स फनी इवन मैं अब वैसे सुना कर तब तो जवानी के दिन थे तो मैंने कहा कुछ करना चाहिए नौजवानी के दिन था तो बट अगेन उससे जो सीखने को मिला कि आपको हमेशा एक्सपेरिमेंट करते रहना जरूरी है और वो हम अपने कॉन्टेंट के अंदर आज भी करते हैं एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं अगर हम आज स्टेगनेंट हो गए तो कल हमारी ऑडियंसेस कहेंगे कि यार बार बार आपने एक ही चीज दे रहे हैं जो हमें इट्स चैलेंज इजियर सेड देन डन बट वो इंप्लीमेंट करना बहुत जरूरी होता है अभी आपकी सारी गुफ्तगू से अभी तक ये बात नहीं समझ आई कि सीक्रेट सॉस ऑफ सक्सेसफुल स्टार्टअप काफी लोग लक पर डिनाई करते हैं एंड आई कंसीडर माय सेल्फ एक्सट्रीमली लकी कि ये किया सही टाइम पे किया सही लोग मिल गए पर इसमें लक के साथ होता है कि आपको अपॉर्चुनिटीज सही टाइम पे देखने का बहुत एक इफेक्टिव होते हैं कि आपकी अपॉर्चुनिटीज हर जगह होती हैं आपके ऊपर आप किस टाइम पे पकड़ोगे अपॉर्चुनिटी को उस टाइम पे आप अपनी कौन सी चीज़ें उसमें इम्प्लीमेंट करोगे जैसे आपकी जो सीक्रेट सॉस की जो बात कर रहे हो आप अगर ऑनलाइन जाओगे आप एम शो जो सीक्रेट सॉस ऑफ स्टार्टअप करोगे आपको क्योंकि हज़ार बुक्स मिल जाएंगे उसके ऊपर दिस नॉट वन वे ऑफ गोइंग द बेसिक्स आर देयर कि आप एक MVP बनाएं आप कम रिसोर्स के साथ अपने ऑडियंसेस के साथ बात करें आप अपनी पिच सही बनाएं आप अपने प्रोडक्ट को हमेशा एक्सपेरिमेंट करें आप अपनी क्या कहते हैं मार्केटिंग प्लान आपकी अच्छी होनी चाहिए आपकी स्ट्रैटेजी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए जो बेसिक्स आपको बिजनेस स्कूल में पढ़ाया जाता है जो आपको बुक्स नहीं पढ़ाया जाता है लीन स्टार्टअप की बहुत अच्छी बुक है आपने उन्होंने पढ़ी होगी नहीं पढ़ी होगी अगर नहीं पढ़ी तो पढ़नी चाहिए लीन स्टार्टअप पढ़ें स्केलिंग लीन पढ़ें ये कुछ बुक्स हैं जो आपको बताती हैं कि अपने स्टार्टअप को स्ट्रक्चर कैसे करना है अपने ग्रोथ के लिए क्योंकि ऑब्वियसली एनी एंटरप्रेन्योर इज डज नॉट हैव रिसोर्सेज पैसे नहीं होते लोग नहीं होते कुछ भी नहीं होता बस एक ख्वाब होता है और अपना पागलपन होता है और अपने घर वालों की गालियाँ होती हैं तो उसको आपने कैसे कन्विंस करना है अपने आप को वो कुछ स्ट्रैटेजीज इन बुक से ही मिलेंगे आपको मैं अगर आपको अपना बता दूँ कि मेरा क्या सीक्रेट सॉस था वो शायद आपको बताया मैंने भी बहुत गलतियाँ की हमारी पूरी टीम ने बहुत हम आज भी गलतियाँ करते हैं सो मे बी टुमारो मैंगो बस फेल्स It's very possible. We've seen the biggest companies fail. So it's an ever-evolving process of finding the best way of succeeding. और हम मैं तो बहुत books पढ़ता हूँ और books पढ़ना बहुत एक essential चीज़ है अपने जो लोगों को आप role models हैं जो आपके especially जिन types of industries में आप जा रहे हैं आप उनको पढ़ें देखें उनने क्या चीज़ें की हैं startups को बहुत ही चीज़ें जो आप पढ़ सकते हैं दूसरी बात एक और है जो कि एक question भी है कि जो सारे आइडियाज दैट यू आर सेइंग दैट इफ यू काइंड ऑफ ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम दैट योर सोसाइटी हैज यू प्रॉब्ली गेट अ सॉल्यूशन एंड यू प्रॉब्ली गेट अ न्यू बिजनेस राइट ना सो बट व्हाट आई सी इज दैट जरूरी नहीं है हर जो आपका प्रॉब्लम है एक नया बिजनेस बन सकता है बिकॉज मैंने खुद किया कोशिश और इवन दो इट इज इंक्यूबेटेड टू कि आई थिंक इट वुड बी ग्रेट टू शेयर दैट आइडिया विद एवरीवन या सो माय स्टार्टअप वाज ऑफ फ्यूनरल सर्विसेज इन पाकिस्तान So this idea got incubated in Lunch and for entrepreneurship and everything we got. So जब हमने MVP को launch किया और सब कुछ किया, we didn't get a single response. Whereas जब हम market research कर रहे थे, तो ये एक बहुत बड़ी need हमें खुद भी समझ आई तो लोगों को भी एक need महसूस हो रही थी कि हाँ हमें different vendors के पास जाना पड़ता है, different और लोग हैं जो case में involved होते हैं, अगर हमें under one roof सब solution मिल जाए, probably हम ये ले लेंगे. तो हमने सारा ये बनाया लोगों ने अप्रिशिएट भी बहुत किया मेरी क्या अप्रिशिएट नहीं किया सब कुछ हुआ बट एसेंशियली ये एट द एंड ऑफ डे ये चल ही सकता सो दिस इज व्हाई आई रियली आस्क दिस क्वेश्चन कि सीक्रेट सॉस क्या होती है या क्या बिजनेसेस में क्या एक स्पार्क होना चाहिए कि जो लोग खरीदें और क्या ना खरीदें आपके का कि पिच है इवन तो मैंने सुना भी बिजनेस कर रहा हूं भी बिजनेस कर रहा हूं इट्स वेरी गुड बट वो चीज मुझे अभी समझ नहीं है कि जो एक स्टार्टअप है और एक स्टार्टअप कल्चर है आपका जो फ्यूनरल सर्विस का आइडिया है ये और मुल्कों में भी होता है इट्स नॉट सो यूनिक आइडिया सो मे बी बेंचमार्क ऑफ अदर कंपनीज इन अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड मे बी यू हैवंट इफ यू हैवंट श्योर मैंने एक बुक भी पढ़ी थी पता नहीं कौन सी थी जिसके अंदर वो एक बंदा
इन्वेस्टर के पास बिल्कुल यही बिजनेस पिच कर रहा था, उस बुक में भी इन्वेस्टर ने रिजेक्ट कर दिया था उसको फ्यूनरल सर्विस को। मैंने पढ़ा था, मैंने कहा बड़ा अच्छा आइडिया है फ्यूनरल सर्विस का, क्योंकि जब आपकी कोई बंदा मरता है आपके घर पर कोई खुदाना खासा, तो आपको बस होता है कि यार सब सही सलामत हो जाए, मुझे टेंशन ना मिले, और जो बाकी वेंडर्स होते हैं उसका फ़ायदा उठाते हैं। वो हज़ार रुपये की चीज़ आपको 50,000 की बेचते हैं, क्योंकि आपका माइंड फ्रेंड सही नहीं होता है। यू बींग द सोल्यूशन, क्या हम आपके ट्रस्टेड रिसोर्सेज हैं, हम कर सकते हैं, पर आपका बिजनेस उसमें मैंने ये था कि 24 घंटे आपको सोचता नहीं इसके बारे में। वो इतना क्राइसिस टाइम होता है कि लोग पहले से नहीं प्लान करते, आप किसी के पास जा नहीं सकते क्या, जब मरोगे मेरे पास आना, या कोई मरेगा तो मेरे पास आना, वो आप पिच ही नहीं कर सकते। इट्स सच अ वियर्ड थिंग टू पिच दैट पीपल आर विलिंग टू टॉक अबाउट। यस, सो इट्स लाइक इट्स वेरी वियर्ड। अगर मैं अगर सेल करूँ भी तो किसको करूँ? अगर जैसे मैं आप साथ बैठे हैं, मैं कहूँगा कि यार आप में से कोई है जिसको मेरी सर्विस चाहिए, वो कहेंगे तू पागल तो नहीं हो गया, तू गलत है, ऑफ कर रहे हैं, ऑफ एक मरने की बात कर रहे हैं। एक तो हमारा एज ह्यूमन वी डोंट वांट टू थिंक अबाउट दैट, इट्स आवर बिगेस्ट फियर। सो वैसे मैंने इस आइडिया को पढ़ी थी, बट गोइंग डीपर इनटू दैट, एवरी प्रॉब्लम हैज एन अवेलेबल मार्केट, सो दिस इज अ टोटल अवेलेबल मार्केट, दिस इज अ सर्विसेबल मार्केट एज वेल। सो वन थिंग दैट वी डू इज, जैसे कि मैं कॉन्टेंट की बात करूँ, तो मेरी टोटल अवेलेबल मार्केट पूरी दुनिया है, मैं पूरी दुनिया के लिए कॉन्टेंट बना सकता हूँ, पर मेरी सर्विसेबल मार्केट दुनिया में कितने लोग हैं? मैं सबके लिए बना तो सकता हूँ, मगर देयर वुड बी नो फोकस इन दैट। सो द फर्स्ट थिंग इज फोकसिंग ऑन कौन सी ऑडियंस को मैं सर्विस कर सकता हूँ, काइंड ऑफ गोइंग टू द बेयर मिनिमम ऑफ माई प्रॉब्लम, मे बी इट्स जस्ट ऑल ऑफ यू, एंड शो के आर कैन आई मेक कॉन्टेंट टू जस्ट हेल्प दिस मैनी पीपल, देन आई गो टू द नेक्स्ट स्टेप, देन आई गो टू द नेक्स्ट स्टेप। इसका नाम वेरी जितनी मिनिमम रिसोर्सेज लगा के मैं सीखूँ अपनी ऑडियंस से उस कॉन्टेंट को बनाऊँ, सो दैट इन इटसेल्फ वेरी हेल्प्स यू टू बिल्ड दैट प्रोडक्ट टू अ लेवल कि हाँ ये ऑडियंसेज हैं, इनको ये चाहिए, मैं इसको बिल्ड करूँगा। एक और चीज़ होती है कि आपके आइडिया की स्केलेबिलिटी नहीं होती, जैसे अब तुम्हारा एक फ्यूनरल सर्विस का एक आइडिया है, उसकी स्केलेबिलिटी क्या है? तुम अब क्या जाओगे, हमारी सेल्स टीम होगी जो लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, हर जगह जाके लोगों को बताएगी मरने से पहले हमारे पास आइए, मरने से पहले हमारे पास आइए। लेट्स से मान लिया कि वो भी हो गई और अ वेरी सॉलिड टीम ऑफ फ्यूनरल सर्विसेज विद इन पाकिस्तान, बट दैट्स स्टिल विद इन पाकिस्तान, कैन यू गो बियॉन्ड पाकिस्तान? अगर आप एक जगह पर फंस गए हो ना कि ये अब मैं कहीं और नहीं लेके जा रहा, तो आपके पास स्केलेबिलिटी नहीं, यू लिविंग इन ए ग्लोबल सोसाइटी राइट नाउ, आपका कॉन्टेंट ग्लोबली कंज्यूम हो सकता है, आपके प्रोडक्ट्स ग्लोबली कंज्यूम हो सकते हैं। सो अ लॉट ऑफ टाइम्स इन्वेस्टर्स आर लुकिंग फॉर के यार इसको आप किसी और मार्केट में बना सकते हो, क्योंकि आप जा टेक्निकली आप किसी भी मार्केट में जा सकते हो और बना सकते हो, पोटेंशियल है जाने का, जाए ना जाए तो सेकेंडरी में, तो जा सकता है नहीं जा सकता समथिंग नहीं होता है। बट अगेन दिस इज स्टिल नो वन राइट आंसर, काफ़ी लोगों ने लोकल बिजनेस बना के बहुत सक्सेस, आपके इतने लोकल बिजनेस आर डूइंग ट्रेमेंडस and they haven't done anything abroad and they've done well, they would disagree with what I'm saying right now, but as an investor this is what they're looking for, their growth kahan hai, kahan jaane hai hamare se, the secret of my own dance bahut cheez hai usko batane ke liye। How do you see Pakistani content, digital content industry growing comparing it to maybe India's, ke hamare fingertips mein hai tech news pro Pakistan jo mango bars to stand out India mein, this they're able to scale up very quickly, Quint and all this for so yahan pe kya issue hai, why don't we see content publishing over here growing like it does in India? Yeah, content ke andar India is a very bad comparison because it's a much bigger market, it is a very bigger market, so aap India ko soch rahe ho 10 guna badh jayenge, so aapke profit margins Pakistan mein 10 guna kam ho gaye India, aapki demand of content bhi 10 guna kam ho gayi। सो इंडिया में जैसे अगर मैं एक आर्टिकल मैंगोबाज पर सर्टन लेवल का भेजता हूँ, इंडिया में वही आर्टिकल उससे बुरी क्वालिटी का मैंने देखे हैं 10x पे हैं, सो इट्स नॉट कि मेरी रिसोर्सेज उनसे कम, ऑब्वियसली द कंपैरिजन इज नॉट देयर, बट स्टिल इन पाकिस्तान उनके रेवेन्यूज इफ यू कंपेयर द रेवेन्यूज एंड ऑल दैट, तो देयर इज स्टिल प्लेंटी ऑफ कंपनीज ग्रोइंग ओवर देयर, यहां पे मैंगोबाज और अदर वंस टेक टू बहुत छोटी स्कीम है, तो कोई उस तरह भी ग्रो नहीं कर रहा कि वो एक भी कंपनी पूरी ग्रो की वो हम करेंगे। हाँ, आप स्टैंडिंग आउट है,
then I think there's enough demand in content. मैं शुरू में भी कह रहा था मैंगोवा जैसे आर्ट का कंपनी आ सकते हैं हम कोशिश करें आर्ट का हम बनाए मगर आ सकते हैं मार्केट बहुत बढ़ गया लेकिन ये क्राउडेड मार्केट है बैरियर टू एंट्री कोई भी नहीं सो हाउ डू यू स्टैंड आउट दैट्स द ट्रिक बैरियर टू एंट्री है बहुत बड़ा अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन अपनी नहीं बना सकते तो बैरियर टू एंट्री बहुत बड़ा मैंगोवाज ने अपनी डिस्ट्रीब्यूशन बना दिया सो अभी कॉन्टेंट के अंदर क्या होता है कॉन्टेंट इज किंग Obviously, you have to make amazing content, which is hard. You're making good content is not easy. When we hire, we rarely get good people to make good content. And even if we get young people, we train them in invest. हम काफी time लगाते हैं कि भाई ये सीखो ये कुछ चीजें हैं test करो हम काफी time लगाते हैं. Next thing is आपने content अच्छा बना दिया, मगर कोई देखने नहीं आ रहा आपका content तो उसका क्या? So this industry itself is a very hard industry to get. क्योंकि काफी लोग कहते हैं कि यार इतने ब्लॉगर्स हैं आप कैसे स्टैंड आउट करोगे जब तक कोई स्ट्रेटजी नहीं होगी आपके पास आप स्टैंड आउट कर नहीं सकते काफी जो ब्लॉगर्स होते हैं दे कम विदाउट स्ट्रेटजी एक बड़ा मुझे अच्छा कोट लगता है कि स्ट्रेटजी विदाउट टैक्टिक्स इज द स्लोएस्ट रोड टू विक्ट्री एंड टैक्टिक्स विदाउट स्ट्रेटजी इज द नॉइज बिफोर डिफीट इफ यू डोंट हैव एनी स्ट्रेटजी जैसे कि मैंगोवाज वेयर इट इज टुडे इज बिकॉज देयर इज अ लॉट ऑफ स्ट्रेटजी दैट गोस हम क्यों कर रहे हैं इतनी बार obviously there has to be a lot of skill involved in it as well because the people you have, the team you have but hona chahiye hame grow kaise karte hain jaise when we started to go to brands at that time they did not know what native advertising is hum kehte the ki yaar isse abhi bhi kafi logon ko pata hi nahi ki mango kaise kaise bana unke khayal se ek page khola hua hai website khol diye content lagate hain hum google se paise kamate hain google se sponsor pata hi nahi hai google se kitna paise kamata hai sponsor content kyunki google se itna nahi karta facebook phir bhi kuch karta तो मेरा गोल है कि मैं ब्रांड्स के पास जाऊं और उनसे एक अच्छी हेफ्टी अमाउंट लूं कि मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेन कर सकूं बट ऑब्वियसली दैट्स नॉट आवर फ्यूचर स्ट्रेटजी वी वांट टू इंप्लीमेंट मोर देन रादर देन जस्ट ब्रांड्स देयर इज ओनली सो मच पावर यू कैन गो टू ब्रांड्स दैट्स व्हाई वी आर इंट्रोड्यूसिंग दिस टाइप प्रोडक्ट दैट वी आर वर्किंग ऑन बट देन अगेन आपका सवाल में आना कि पाकिस्तान में क्यों नहीं आ रहे आई होप आई मार्केट तो है पर So, if this is, let's suppose you have like 700,000 people on your Facebook page, there'll be other pages as well with 500,000 people, but they don't have the content and they don't have the brand name. So, you have done that perfectly better than the others. So, when you were entering, I compared to other, just a print say, if you ask. If you take out a newspaper, no one will read it. You cannot, if you come on digital, so you can still reach plenty of people. It's again ना आपने अगर इसे मैंने आज अगर मैं एक नया ब्लॉग हूँ और मैंने कंटेंट बना दिया जैसे मेरा एक ब्लॉग बड़ा हिट हो गया एक वीडियो बड़ी हिट हो गई है लाखों लोग आ गए उस पर उसको रिपीटेबल मैं कर सकता हूँ कंसिस्टेंटली करना बड़ा मुश्किल है वो रिपीट जब तक आप उसको रिपीट नहीं कर सकते क्योंकि मेरे लिए तो ये है ना कि अगर मैं आज 5 मिलियन मार रहा हूँ 5 मिलियन से मैंने अगले महीने 6 जाना है 6 से 7 जाना है 7 से 8 जाना है तो मैं क्या चीज़ें कर रहा हूँ उसको जाने के लिए अगर मैं एक दिन 5 मिलियन हूँ रखते दिन मैं 1 मिलियन हूँ फिर मैं 2 मिलियन हूँ अगर 10 मिलियन हूँ अगर मैं 1 मिलियन हूँ तो वो एक बिजनेस नहीं है फिर वो एक मजाक है तो वो उसके अराउंड आपको एक सस्टेनेबल ग्रोथ देखना भी बड़ा जरूरी है सो इट्स अगेन इजीियर सेड देन डन एंड हाउ आर यू सी इट मोनेटाइज टू गो टू ब्रांड टू कन्विंस देम कि स्पोंसर कंटेंट दे सो दैट्स व्हाट वी डू राइट नाउ होप वी विल होप हम चाहते हैं कि लोग डायरेक्टली mangoba.com पे आएं और पहली चीज उनके दिमाग में फिश्ट मैंगोवाज नाउ ब्रांड जो भी हमारा ब्रांड है लोग डायरेक्टली हैं उसको जिस नाउ देश ने अपनी वेबसाइट पे लिखा है इवन द वेबसाइट विद द वर्ल्ड से दिस इज आउटडेटेड वो उनका फोकस है कि वो जहां डिस्ट्रीब्यूशन प्लेटफॉर्म वहां पे जाए दैट्स व्हाट वी डूइंग राइट नाउ वी डोंट हैव एन ऐप दैट वाज इन आवर इनिशियल स्ट्रेटजी बट वी आर वेरी रिलायंट ऑन कंपनीज लाइक फेसबुक एंड यूट्यूब एंड स्नैपचैट इंस्टाग्राम अगर वो अपना एल्गोरिथम जैसे हम हमेशा एल्गोरिथम देख रहे होते हैं फेसबुक का कि फेसबुक का एल्गोरिथम क्या है किस टाइम पे क्या पोस्ट करना है कितनी लंबी वीडियो पोस्ट करनी है किन ऑडियंसेस के आगे करनी है वी आर रिलायंट ऑन द फेसबुक एल्गोरिथम और द यूट्यूब एल्गोरिथम यूट्यूब पे कितने बजे पोस्ट करना है कितनी लंबी वीडियो होनी चाहिए कौन से टैग्स होने चाहिए इंस्टाग्राम पे क्या करना चाहिए स्नैपचैट पे क्या करना चाहिए पिंटरेस्ट पे क्या करना चाहिए टम्बलर पे क्या करना चाहिए इट्स फाइन ऑडियंस हैं एंड आई डोंट नीड एन ऐप टू रीच अदर ऑडियंस बट इवेंचुअली लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि मेरी ऑडियंसेस मेरे पास आ रही हैं बेशक वो मिलियंस नहीं है बेशक वो 5 लाख बंदा भी है अगर वो डायरेक्टली मेरे पास आ रहा है वो 5 लाख बंदा बहुत वैल्यूबल है उस 5 लाख को मोनेटाइज करना मेरे पास आना बस कंट्रोल है 5 लाख लोगों का
in terms of my hardcore dedicated audience. So I have to make it very valuable for them to come directly. And now this is just an example, but if you look at organizations like Vice or Netflix or Thrillist, a lot of them are investing in owner-operated. Mike is another example. It's easier said than done, but that's the strategy of most new media companies right now, globally. जब हम ब्रांड्स के पास जाते हैं फॉर द मोनेटाइजेशन तो अपार्ट फ्रॉम द यूजर ट्रैक्शन व्हाट दे लुक फॉर मतलब आप कहते हैं कि जी हम बनाएंगे तो पैसे देंगे तो किस चीज़ पे देंगे ना यूजर ट्रैक्शन माइनस करके क्या यूजर ट्रैक्शन इज द फर्स्ट स्टेप इन नेक्स्ट स्टेप इज क्या कॉन्टेंट क्या बनाते हैं कॉन्टेंट परफॉर्मेंस क्या होती है हम शुरू शुरू में तो बहुत सस्ता सेल करते थे किसी तरीके से अंदर आ जाए सो नाउ दैट वी आर विद द ब्रांड्स एंड नाउ द ब्रांड्स ट्रस्ट अस कि हाँ यार इनको देते रहो कॉन्टेंट अब हमारा जब तक हम कंटेंट अच्छा नहीं देंगे तो ब्रांड कुछ नहीं होगा गोल इज प्रोड्यूसिंग कंटेंट दैट एंगेजेस द ऑडियंस एंड दैट हैपेंस कि हम डेली कंटेंट डालते होते हैं हमें हम ब्रांड से कंटेंट थोड़ा ज़्यादा सेफ चलते हैं कैसे ये चलेगा ज़्यादा कभी कभी होता है कि नहीं चलता है इतना कभी कभी उधर बहुत चलता है हम बैट्स अपनी ऐसे करते हैं कि दिस इज समथिंग दैट विल वर्क लेट्स डू दिस विद द ब्रांड मेरा मतलब ये था कि चूंकि माइंड सेट एक होता है ना ब्रांड्स का नॉट ऑफ मतलब सुपर हाई फाई ब्रांड लाइक नेस्ले को लेकिन जरा नीचे लेवल के ब्रांड्स कुछ भी हो सकते हैं तो उनको शायद ब्रांड्स की समझ नहीं होती या ब्रांडिंग की समझ नहीं होती आई मीन ये दिस टाइप ऑफ ब्रांडिंग तो वो हेजिटेट तो करते होंगे हम काम नहीं करते अच्छा काम ही नहीं करते सो हमारा ये होता है कि वी डोंट वर्क विद स्टार्टअप्स और एट लीस्ट स्मॉलर कंपनीज जो सेड कंपनीज होती हैं कुछ हां मैं उन उन देयर नेचुरल ब्रांड्स दैट वी सेड नो टू काफी बड़े बड़े ब्रांड्स जो टीवी पे भी एड्स लगाते हैं एग्जैक्टली वो हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि किस तरह करना है भाई आप इस तरह करें वरना ना करें तो हम चले जाते हैं हम नहीं करते थे आप ना करें और ऐसे हुआ भी हुआ कि जिनको हमने नो किया वो वापस हमारे पास आए कि हाँ आप सही कह रहे थे हमने ये ट्राई किया नहीं चला आप बताएं क्या करें क्योंकि हमारे लिए बड़ा जरूरी होता है कि हम किसी भी अपने पार्टनर के साथ काम करें तो हम उन्हें कैसा लगता है और हमने क्या किया शॉर्ट टर्म आपकी स्ट्रेटजी कॉन्टेंट की नहीं हो सकती शॉर्ट टर्म डजंट वर्क एनीवेयर You have to have a long-term approach. Yeah, मैं अपना एक brand build कर रहा हूँ और मेरी digital audience, मेरी traditional audience से बहुत फर्क है। तो हमने as consultant चुनके वास आते हैं। हमने ad agency नहीं खोली है। Eventually हम फिर आते ad agency भी खोलते हैं। मगर अभी के लिए जो हमारी content company है, उसका काम ये है कि हम सबसे relevant advice दें अपने अपने brand को कि उन्हें पता हो गया कि ये आपके लिए तरीका है करने का। अगर वो ऐसे काफी दफा होता है brand से ये आप लगा रहे हैं हमारा ad लगा रहे हैं खुले आपके मुंह को पैसे देंगे आप ये लगा सकते हैं नहीं हमने नहीं लगाएंगे तो हमारे ब्रांड के साथ नहीं जाता और आपके ब्रांड में फायदा नहीं उसके उसमें सो देर आर हार्ड डिसीजंस जो हमें आज लेनी होती है हमें पता है कि लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी के लिए हमें कि हम आज गंदा कॉन्टेंट बना कर सकते हैं जब इंडिया पाकिस्तान की कंपेरिजन की बात हो रही थी हमें पर्सनल वन स्टार्टअप एक्सपीरियंस वट आई हैव ऑब्जर्व रिलेटेड टू द कॉन्टेंट इज दिस आई एम सॉरी टू से इट हर्ट्स कि पाकिस्तान की जो कंटेंट रीड करने वाली ऑडियंस है इट इज़ अ वेरी बिलो एवरेज एप्टीट्यूड लेवल वो बहुत पथरी किस्म का कंटेंट को पसंद करना ज़्यादा चाहते हैं तो क्वेश्चन इज दिस के जैसे ऐसे स्टार्टअप्स इंटरनेशनल में जैसे पिन इंटरेस्ट है फॉर एग्जाम्पल अगर वैसी कोई चीज़ जहाँ पर बंदा सोच रहा है सही तो मोस्ट प्रॉब्ली क्या उस मतलब सक्सेसफुल फेलियर होगी क्या हो या उसको भी ऐसा डाल के लोगों के अंदर इन्वॉल्व किया जा सकता है क्योंकि वो एक मेच्योर ऑडियंस है समझदार लोग यूज करते हैं तो लेकिन मुझे मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक पाकिस्तानी ऑडियंस बड़ी मैं उसके लिए वर्ड नहीं प्रॉपर मिल रहा लेकिन आप समझ के बैठा आई थिंक हमारी ऑडियंस को लोग काफ़ी बार अंडरमाइन करते हैं बड़ा कॉमन एक चीज़ है आपकी ऑडियंस डम नहीं है आपकी ऑडियंस इतनी एक्सपोज नहीं है सो वो दैट्स वेयर आपकी जॉब आती है कि आप उन्हें क्या क्या एक्सपोज कर रहे हैं अंग्रेजी एक ऐसी चीज है जो यहाँ हर बंदा नहीं पढ़ सकता पढ़ने का कोई रीडिंग का कंटेंट बहुत ड्रास्टिकली लो है मैंने जो कंपैरिजन भी किए हैं पर यानी इंडिया से कंपेयर कर लें तो बहुत फर्क है इंग्लिश को या उर्दू को भी बस पढ़ना उसको आपने कैटर किया किसी तरह या उर्दू से हम इसलिए जाते हैं कि हम अपना उर्दू कंटेंट वीडियो से कैटर करते हैं सो देयर इज अ रीजन व्हाई हमने अभी तक नहीं रोमन में तो जाते हैं ना आप लोग रोमन में जाते हैं इंग्लिश के अंदर जाते हैं हां जी वही मैं पाकिस्तानी की जरूरत है रोमन पढ़ लेते हैं हमारे लिए होता है कि जो आपका लोएस्ट डिनोमिनेटर आपको देखना होता है कि आपका लोएस्ट बंदा आपके तबकों में से कौन सा होगा कॉन्टेंट यूज करेगा और वो अगर आर्टिकल पे नहीं है तो वो वीडियो पे है वो बंदा भी शायद अपने जैज की सिम से चीजें देख रहा है इंडिया के अंदर क्या हो रही है आहिस्ता आहिस्ता आपकी ऑडियंस बहुत एक्सपोज होने शुरू हो
और आपकी ऑडियंस बहुत समझदार होना शुरू हो गई, उनको पता होगा कि उनको क्या कंज्यूम करना है। शायद अभी नहीं है, पर अभी एज कॉन्टेंट क्रिएटर्स हमारा गोल है कि हम उनको दिखाएं डिफरेंट पाकिस्तान से, और वो ये कहें कि वो पाकिस्तान से बाहर की चीज़ें देखें। जो आपने पिंटरेस्ट का एग्जाम्पल दिया दैट्स कंपेयरिंग एप्पल एंड ऑरेंजेस, पिंटरेस्ट इज अ प्लेटफॉर्म वेयर यूजर्स जनरेट कॉन्टेंट एंड दे पुट इट आउट देयर, इट्स नॉट लाइक फेसबुक एज़ वेल, इट्स नॉट लाइक यूट्यूब एज़ वेल, इट्स मेनली यूजर नॉट दैट मच पिंटरेस्ट जनरेट। मेरा मतलब एप्टीट्यूड का वो वाला एप्टीट्यूड यहाँ पर हमारे यूजर्स में नॉर्मली नहीं पाया जाता कि क्वालिटी कंटेंट को रखें या पढ़ें, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या है? अगेन जनरलाइज कर, मैंने काफ़ी बार देखा है कि हमारी ऑडियंसेस काफ़ी चीज़ें समझ भी जाती हैं। अच्छा, ऑब्वियसली आपके जो आप वेस्ट में देखें, इंडिया में देखें, आपकी वहाँ लिटरेसी रेट ज़्यादा अच्छा है पाकिस्तान से, लोग ज़्यादा हैं जो समझ सकते हैं, मगर आप अपनी ऑडियंसेस को उनको समझते हुए भी एजुकेट कर सकते हैं कि इस तरह भी आप चीज़ें देख सकते हैं ना। आपके ऑब्वियसली हमें बहुत पुशबैक आता है अपने कॉन्टेंट को, क्योंकि हम एक डिफरेंट चीज़ दिखा रहे होते हैं, मगर वो हमारा एक गोल है कि हम उनसे सीखें, कि उनको पता चले उनसे कि उनको क्या पुशबैक क्यों अच्छी चीज़ें लगे, इज इट रेलिवेंट टू आर स्ट्रेटजी और नॉट। बट अगेन जिस जनरलाइज है कि सभी आपकी वहाँ पूरी चूकी है तो वो भी गलत बात है, काफ़ी लोगों को समझ भी है, कुछ लोगों को जो नहीं है eventually समझ आएंगे क्योंकि information आपकी बहुत easily accessible हो जाता है। ये अगर मार्केट की बात करें, यूके की मार्केट देखें, तो कौन सा सबसे ज्यादा पब्लिश होने वाला न्यूज़पेपर है? वो सन है। आप सन को 5 years से नहीं पढ़ सकते, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तानी आवाम उससे थोड़ा बेहतर ही है कि अगर यूके आई थिंक रहा है उसको पता सन क्या, उसने 3 पेज खोलना है, वहाँ पर एक वो लड़की होगी न्यूज, आगे से इसका बच्चा होगा उसकी वो नीचे कहना कभी नजर आ रही है इसकी ये आखिर में सोच से, तो वो अगर हम उससे देखें कि उनका लेवल है तो उनका लेवल तो फिर हमारे से बहुत नीचे है। सॉरी टू से, लेकिन उसमें पता क्या है, उसमें होता है कि आप हम ये कह सकते हैं हमारे यंगस्टर्स है ज़्यादा, तो वो नेचुरल है जो हर उसके यंगस्टर जो है ना वो उस साइड पर भीड़ जगह पर ज़्यादा जाते हैं, ठीक है। और जो दूसरा कॉन्टेंट है ना वो जो उनको कहते हैं ना कि सोशली एक्सेप्टेबल नहीं होता, वो पढ़ने की कोशिश करते हैं। हम लोग जब यंग थे तो हम इंडिया की साइड से ऐसे कॉन्टेंट ही देखते थे, तो आई थिंक ये है कि रीडिंग पाकिस्तान में है उस लेवल से, आप बात कर रहे हैं शायद उस लेवल पर ना गई होगी ना, लेकिन काफ़ी अवेयरनेस लोगों में है अभी भी। अगर आप देखें तो अब ये सारे लोग मेरे ख्याल से यहाँ पे जो आए हुए वो मेरे नहीं है मैं आपकी बात से डिसएग्री करूँगा, क्योंकि सन एक एग्जाम्पल, आपके पाकिस्तान में भी बहुत लोग हैं जो सेक्स पढ़ते हैं। लेकिन उसमें उन्होंने जो 25 पैसे का 30 पैसे 50 पैसे सन खाते हैं, सिगरेट की डब्बी लेते हैं, साथ में लेते हैं, साथ लेके पढ़ते हैं, 10 मिनट होते हैं, 10 मिनट उनको ख़त्म करते हुए। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि वो जो आदात है ना कि भाई बात कर रहे थे कि वो उस तरह से हम उसको इस माशरे को हम ये नहीं कहते कि सर पढ़ते हैं तो खराब है, वो बड़े डिसेंट लोग हैं, बड़े प्यारे लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े सोफिस्टिकेटेड हैं। लेकिन अगर हम कहें कि उनकी रीडिंग हैबिट ऐसी है, सर सबसे ज़्यादा चलता है, दैट डजंट मीन कि जी वो इस तरह से। उसी तरह आप टाइम्स देखें, आप उसका डेवलप होता है, और टाइम्स क्या कहते हैं, हम यहाँ पे सारे बैठे हैं, शायद एक दिन कोई भी पढ़ सके, इतना कॉन्टेंट होता है, ओरिजिनल प्रॉपर कॉन्टेंट होता है। क्योंकि वो मैं ये नहीं कह रहा सेक्शुअल वो था, सेक्शुअल तो डेफिनेटली वो तो जो 15-16 साल का लड़का चाहे वो सऊदी अरब में है चाहे वो कहीं पर भी, उसको ये देख ही थे। मैं सिर्फ कहता था कि हम उनको इस लिहाज से नहीं समझ ना पाकिस्तान के वहाँ किस तरह लिहाज से। तो हर ऑडियंस डिफरेंट है, आपको एज एनी स्टार्टअप आपको अगेन ऑडियंसेस को समझने की जरूरत होती है कि आपकी ऑडियंसेस क्या चाहती हैं, वो कहाँ से लैक करती हैं, कहाँ लैक नहीं करती हैं, और आपको एज एनी स्टार्टअप, आप बेशक ग्लोबल स्टार्टअप भी हैं तो आपको किसी तरीके से लोकलाइज होना बहुत जरूरी है कि हर लोकल कम्युनिटी की अपनी क्वर्क्स होती है, किस तरह फ़र्क होता है। ये मतलब नहीं कि वो स्मार्ट हैं या डम हैं, हो सकता है लिटरेसी एक जगह कम हो, लिटरेसी एक जगह ज़्यादा हो, बट दैट डज नॉट मीन कि उनका एप्टीट्यूड कुछ कम है ज़्यादा। सो अगेन आई थिंक जनरलाइज करने का फ़ायदा नहीं है। You are definitely right, generalized मैं कह ही रहा था, शायद मैंने वर्ड नहीं यूज़ किया। What I meant is कि जो यंग ऑडियंस, स्पेशली इफ यू से कॉलेज और मे बी स्कूल या अर्ली अर्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उनकी, जिसे कहते हैं ना
ईज ऑफ माइंड वो बहुत कॉमन हो गया उनके अंदर. वो कहते हैं सुकून मॉल से चिल मॉल वाला काम हो, कोई गौर ना करना पड़े, पेन ना लेनी पड़े जहन पे. ये मेरी एक ऑब्जर्वेशन है, ये सेगमेंट में मैं बात करना चाहता. जनरली तो अच्छे लोग नहीं हैं, अभी भी आदमी महफिल में बैठती हैं, बुक्स पढ़ते हैं, मुझे खुद बुक्स का बहुत शौक है. तो वो आई डिडंट मीन कि पाकिस्तानी ऑडियंस बिल्कुल ही सही निकम्मी होगी, वो एक सेगमेंट है. वो भी मेरा एनालिसिस है. ये अगेन दैट इज विद एवरीवन. आपकी जैसे डिजिटल कंटेंट आ रहा है, आप 24 घंटे आपको फोन पे होते हैं, काफी कम होता है कि आप में से कोई भी घंटा घंटे से कम लगाए फोन. जैसे अभी देखेंगे बहुत शख्स फोन पे, ये अटेंशन डेफिसिट है. आपको फोन पे होना है इस तरीके से, आप डिस्ट्रैक्ट होते हो ऑडियंसेस. आपके जो वहाँ आपके जो यंगस्टर्स नहीं है, कभी गेम में खेलते होते हैं, कोई मैसेज कर रहे होते हैं, कभी कुछ और बातें कर रहे हैं, शुगर लगा रहे हैं, काम कर रहे हैं. It's just there's so much happening in their life. The focus नहीं आपकी उनके से. ना तो ये globally एक phenomenon कि focus नहीं आप बहुत कुछ कर रहे हैं. That again is a much deeper question. I think इसपे बार बार देने की पड़ेगी. फिर मैं समझ आ गया क्या क्या. आपने एक चीज कही कि content startups के लिए consistently अच्छा content produce करना मुश्किल है और distribute करना भी मुश्किल है. तो distribution के आप बताएंगे कि how difficult it is or how you do it. Yeah, distribution will take time to build as well. One thing that we did very well is हमने initial days में partnership करना शुरू कर दिया. इन लोगों की distribution अच्छी थी, उनके साथ हमने partnership की. कुछ लोग पैसे देते थे, लोगों के साथ quarter deal करते थे. और तब शायद Facebook boost भी नहीं था उस time की. Facebook boost अभी था तब भी. Okay. तब भी था, मगर partnership हमने हम तो partnership शुरू में चलते थे. अब हमारी है अच्छी distribution, organic भी बहुत अच्छी है. We still do a lot of partnerships there. तो आप डिस्ट्रीब्यूट क्या करते हैं? तो फेसबुक पे पेज है, आपकी वीडियो उस तरह से लगाते हैं और ब्रांड्स को आप डायरेक्टली अप्रोच करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन से क्या बनाते हैं? तो और भी पेज हैं फेसबुक पे जिनको काफ़ी लोग देखते हैं. ओके. वो हमारा जब आप कभी देखें मैंगो पर कॉन्टेंट और पेज भी शेयर करो, वो हमारी पार्टनरशिप्स होते हैं जिस पर हमने एक्चुअली एक्टिवली उनके साथ पार्टनरशिप की. मॉनिटरी पार्टनरशिप है, कोई और पार्टनरशिप है जिसके अंदर हमारा कॉन्टेंट हर किस्म की ऑडियंस के आगे. ये मैंगो पास पे काफ़ी लोग हैं जो मैंगो पास पे आते हैं, पर उनने कुछ पढ़ा है मैंगो पास पे, वो थोड़े कह रहे हैं कि ये मेरे लिए नहीं है और चले जाते. तो उन ऑडियंसेस को कैटर करने के लिए उनके लिए रेलेवेंट कंटेंट और पेजेस पे उनके लिए. अच्छा, सब कुछ आपके लिए नहीं है, मगर मैंगो पास की ये चीज़ आपसे अलग है. तो वी फाइंड दोस पार्टनरशिप्स एंड उस टाइप ऑफ कंटेंट हमारा क्रिएट करते हैं. सड़क की बात करता हूँ, गवर्नमेंट में भी करती हूँ. एक इमर्जिंग अंडरप्रेन्योर है जो पाकिस्तान से, उसको मतलब यूएसए से नहीं आया, उसको अंडरप्रेन्योर का नहीं पता, उसको हाउ टू इन्वेस्ट, उसके यहाँ जैसे आपको पता था, लेकिन उसके पास आइडियाज हैं. ठीक है, उसने सोल्यूशन भी निकाल लिए, डिफरेंट बुक्स भी रीड कर ली, ये कर लिया, वो कर लिया, मार्केट कर लिया उसने, लेकिन उसको डायरेक्शन नहीं पता. जैसे मुश्किल है, पर आप पाकिस्तान से बाहर भी आप कहीं कहीं ना कहीं घूम सकते हो, अपने स्कूल में किसी तरीके से घूम सकते हो, अगर कहीं से भी नहीं मिल रही. क्योंकि उनके वालिद ने, उनके भाई ने एक बहुत से स्टार्टअप बनाया था, तो उनने फोन मिसाल की भी गलती नहीं है. मे बी आप और लोगों के पास जाओ. नहीं, काफी हेल्प की है मेरी अंदर, उनकी काफी कॉपरेटिव हैं और बस जॉन्स भी हैं, वो भी काफी हेल्प करते हैं. तो आपके कुछ लोग काफी लाइट ऑन करते हैं आप लोगों से, लेकिन कोशिश करोगे आपको पाकिस्तान से बाहर भी मिल जाए किसी ना किसी तरीके. मुश्किल है मिलना, और यहाँ लोकली मिल जाएगा आपको, लोकल बंदा कोई बाहर से कनेक्ट करा देगा. अच्छा, यहाँ से आप इनके साथ कनेक्ट हो जाओ, आपको फायदा हो सकता है. मगर किसी ने ये पहले किया हो
इज समवर्ट सिमिलर किया उससे बड़ा हेल्प हो जाता है कि फिर आप वो गलतियाँ आप नहीं करोगे जो उसने की हैं एंड अगर कर भी रहे हो तो आप एक पॉइंट ऑफ रेफरेंस पे जा रहे हो वो बहुत जरूरी है. अपार्ट फ्रॉम द एक्सपेंसेस ऑफ द सर्विस ऑफ योर एडवाइस बाकी कौन से एक्सपेंसेस हैं जो आपके बिजनेस में आपको यार हमारे एक बूस्ट बजट होता है हमारा हम जो अपनी कॉन्टेंट को बूस्ट करते हैं फिर उसके अंदर हमारी जो सर्वर कॉस्ट हैं बेसिक सी वो हैं पर मेन हमारी कॉस्ट सैलरीज में जाती है. सैलरीज के अंदर हमारी आर एंड डी टीम भी होती है जो देखती है यार हमने क्या चीज़ एक्सपेरिमेंट करते रहना है. टेक टीम होती है जो कहती है हम किन टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट करना है. कॉन्टेंट टीम होती है जो कहती है कि हमने किन कॉन्टेंट प्लेटफॉर्म में इन्वेस्ट करना है हमने कौन से कॉन्टेंट सॉफ्टवेयर लेकर अपना कॉन्टेंट तेज बनाना है. सॉफ्टवेयर हम कुछ एनालिटिक्स के रखते हैं कि हम देखेंगे क्या डेटा क्या आ रहा है. हमारे अपने कुछ कस्टमर मैनेजमेंट टूल्स हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं. एचआर के कुछ टूल्स हैं जो मैनेज करते हैं. सॉफ्टवेयर हो गया ज़्यादा से ज़्यादा सर्वर कॉस्ट हो गई एंड मार्केटिंग बजट हो गया. बूस्ट हो गया इवेंट्स कर लिए कोई शर्ट्स दे दी कैंपस एम्बेसडर प्रोग्राम कर लिया उसके अंदर ज़्यादा मार्केटिंग बजट ज़्यादा लगता है. तो मार्केटिंग आप बेसिकली किस तरह से करते हैं आप अपने व्यूअर्स को बढ़ाने के लिए मार्केट भी कर रहे होते हैं प्लस आप तो जो ले रहे थे ब्रांड्स के पास भी जा रहे होता है. तो एक तो है डायरेक्टली डिजिटल जो हमें बूस्ट करते हैं अगर किसी ब्रांड को करना हो तो ब्रांड को देख बूस्टिंग बजट करता है और ना हम अपना कॉन्टेंट बूस्ट करते हैं. एक और चीज़ हम मार्केटिंग के अंदर कर रहे हैं ये हमारा अपना एक मिशन है कि मुझे बड़ा बुरा लगता है कि मैं दिन के बहुत टाइम अपने कंप्यूटर के आगे फोन के आगे जाता हूँ और हमारा ऑल्दो हम एक डिजिटल कंटेंट कंपनी है हमारा जो पे लगा हुआ है और वो अपने रिलेशनशिप नहीं कैरी फॉरवर्ड कर सकता उसकी ज़िंदगी बड़ी इफेक्ट होगी. तो हमें हमारे लिए कि हम अपना एक मार्केटिंग बजट उन इवेंट्स के लिए भी रखते हैं स्कूल्स में करें इवेंट्स से हमारा मैंगोस कैंपस है इट्स ऑल अबाउट स्कूल्स के अंदर करें हम स्कूल्स के बाहर भी आ रहे हैं जैसे हमारा जो फूड ऐप आ रही है काफ़ी रेस्टोरेंट्स के साथ पार्टनरशिप करेंगे इवेंट्स करेंगे. हमारे कभी कभी सेलिब्रिटीज होते हैं उनके साथ मीटिंग हो सकता है. हमारी अपनी टीम आएगी बैठेगी आइडियाज देने के लिए कुछ हैकाथॉन्स होंगे कुछ क्रिएटिव हैकाथॉन्स होंगे कि यार आप आए हमें स्क्रिप्ट बताएं आप आए हमारे वीडियो बनाएं मुख्तलिफ चीज़ें करेंगे और मुख्तलिफ शहरों में करेंगे. वो ये है कि हम जितने शहरों में कर सकें उतना बेहतर है. तो अभी हम उसकी पूरे एक नेटवर्क बनाने की कोशिश कर रहे हैं उस चीज़ के अंदर. So we're the only content company that has raised काफ़ी लोगों ने हमारे बाद रेस करने की कोशिश की काफ़ी कैंड कॉन्टेंट के लोग मेरे पास भी आते हैं कि बताएं कैसे किए. इट्स नॉट ईजी एंड देन द कंपनी दैट्स इन्वेस्टेड इज पार्टनर वेंचर दिस वन सरमाया का एंड इट टुक अस अनाउंस टेलिंग दिस अभी पहले ही बात हुई थी कि 9 महीने लगे थे हमें इन्वेस्टर के साथ उनके साथ हमने गोल सेट किए थे कि हमने ये अचीव करना हम अचीव करते जा रहे थे ना सिर्फ अचीव कर रहे थे उसकी डबल डिजिट ग्रोथ दिखा रहे थे. तो हमने इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस रेस किया था उसके साथ. अगर मैंगोवाज अगर यहाँ की बायर की कंपनी होती और हमारे पास वो ट्रैफिक बायर होती तो शायद वो 9 महीने की जगह मैं 1 महीने में कर सकता हूँ. यहाँ पे इन्वेस्टर एज ए सोसाइटी यहाँ पे बहुत बड़ा ट्रस्ट है. हम ना सिर्फ इन्वेस्टर क्या अगर आप ई कॉमर्स कंपनी में भी जाएँ तो आप थोड़ा ट्रस्ट करने से घबराते हैं कि यार ट्रस्ट करना भी चाहिए करना चाहिए. दैट इज ऑल्सो इन इन्वेस्टमेंट दे डोंट नो कि मैं इस बंदे में इन्वेस्ट करूँ ये भाग जाए तो मैं क्या मेरे पैसे उसे लेकर प्रॉपर्टी ना खरीदूंगा बेच दूंगा पैसे तो बनाएंगे कम से कम गारंटी एंड टू सम एक्सटेंट दैट्स ऑल्सो नॉट रॉन्ग फॉर देम बिकॉज देयर इज नॉट मच प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड दे प्रॉब्ली हैवंट सीन नथिंग दे प्रॉब्ली डोंट हैव नॉलेज देमसेल्व्स
कि किसके अंदर इन्वेस्ट करना, और आपके पास इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट इकोसिस्टम तो है नहीं। अगर किसी बंदे का 3 करोड़ डूब जाता है या 1 करोड़ भी डूब जाता है, वो बंदा पूरी जिंदगी यही सोचेगा या मैंने 1 करोड़ रुपया मैं कुछ और था तो उस शॉप में खरीदा था। सो बट आई एम होपिंग ऑब्वियसली इफ यू आर अ गुड इन्वेस्टर यू कैन नेवर लूज मनी, बट इफ यू आर अ गुड इन्वेस्टर जिसके अंदर आप 7 कंपनी में इन्वेस्ट करोगे उनमें से 1 कंपनी ने आपको पूरे पैसे करके दे, अभी वो इन्वेस्टमेंट साइकोलॉजी सॉरी माइंडसेट जो है कि वैसे इन्वेस्ट करना है पाकिस्तान में अभी अनफॉर्चुनेटली इतना नहीं आया। होपफुली आएगा, होपफुली काफ़ी फॉरेन प्लेयर्स जब इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे और ज़्यादा शायद चेंज आए, क्योंकि लोकल प्लेयर्स अभी इतने नहीं है। काफ़ी रिलेशनशिप मैनेजमेंट पहले इंट्रोड्यूस करो फिर प्रोग्रेस दिखाते रहो एंड देन आफ्टर सम टाइम यू कैन गेट अ चेक। रिलेशनशिप मैनेजमेंट तो हर जगह, अगर आपको इन्वेस्टर पसंद नहीं करता तो आपने पैसे निकालेगा। सो रिलेशनशिप इज एवरीथिंग, बिकॉज आपने एक इन्वेस्टमेंट के इन्वेस्टर के साथ अगर पार्टनरशिप कर ली तो एक लाइफ लॉन्ग पार्टनरशिप। आप उस जैसे अगर आज मैनूवर्स अगर एग्जिट भी करता है जाके मेरा इन्वेस्टर बड़ा खुश है, दैट इन्वेस्टर वुड वांट टू डू समथिंग अगेन विद, राइट? सो इट्स अ रिलेशनशिप दैट वी इट्स एज एनी इन्वेस्टर, इवन इफ आई बिकम एन इन्वेस्टर वन डे, गोल वुड बी टू बिल्ड अ रिलेशनशिप कि मैं एक बंदे में एक टीम में इन्वेस्ट करूँ कि उसके साथ मैं आगे चल सकूँ। बट आई थिंक इट्स स्टिल टेक टाइम, मे बी startups that are coming today and they're learning how to build companies, if they become successful maybe they become good angel investors in the future and then they probably can help to bring in more good funds to invest into more startups, or maybe current people start learning and they change it, but it's going to take time, it's not going to be easy. Okay, I think tremendous. So you guys can continue your discussion early, definitely. Let's go to the portal. Yeah.